अब देखिए, अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे फोनिक साउंड ऑफ, अब सिर्फ साउंड। फोनिक साउंड होता है मात्राओं का शब्द, जैसे कि ए ई आई ओ यू। अब सिर्फ साउंड मीन्स आवाज़ ऑफ सी एच। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे सी एच का साउंड। तो साउंड ऑफ सी एच एंड टी एच। तो अभी इस पेज में सी एच का साउंड है, तो हमें पढ़ना है सी एच का साउंड कैसा होता है। देखिए, सी एच से च, ए आई आर, सी एच ए आई आर चेयर, एल यू एन सी एच लंच, ये लंच कर रहा है। आर आई सी एच रिच, रिच मीन्स धनी। दोपहर के खाना को लंच कहते हैं, सुबह के खाना को ब्रेकफास्ट कहते हैं और रात के खाना को डिनर कहते हैं। तो ये दोपहर का खाना है लंच। आर आई री, आर से र, आई से ई, सी एच च, रिच। डब्ल्यू ए टी सी एच, ये होता है डब्ल्यू ए वॉ, टी सी एच च, वॉच। टी ओ आर सी एच, टी से ट, ओ से ओ, आर से र, टॉर्च, सी एच च, टॉर्च। बी ई एन सी एच, बेंच। चलिए इसे पढ़ते हैं। रिच, टिच, चिन, बैच। बैच, बिच। रिच मीन्स धनी, टीच मीन्स पढ़ाना, चिन मीन्स ठुड्डी, ये ठुड्डी होता है, इस जगह पे ठुड्डी होता है। और यहाँ पे चिक होता है, चिक मीन्स गाल। चिन मीन्स ठुड्डी। बैच मीन्स टोली। जैसे होता है, अगर मान लीजिए कोई फैक्ट्री है, फैक्ट्री में कोई प्रोडक्ट है, वो एक बैच को पैकेट में, उतने प्रोडक्ट को वो पहला बैच आया तो उसे पैकेट में भर दिया, फिर दूसरा बैच आया तो वो उसे कहा जाता है बैच। और क्या बैच होता है, जैसे स्टूडेंट का बैच होता है, स्टूडेंट से एक बार आते हैं, मान लीजिए कोई कोचिंग सेंटर, तो एक बार कुछ एक बैच आया तो उसमें 10 बच्चे आए, फिर सेकंड बैच हुआ तो उसमें दूसरे 10 बच्चे, 25 बच्चे आए, तो वो होता है बैच। बी यू एन सी एच बंच मीन्स गुच्छा, बी आई टी सी एच बिच, बिच मीन्स होती है कुतिया। डॉग कुत्ते को कहते हैं और बिच कुतिया को कहते हैं। देन पीच होता है एक फल, आड़ू, उसे हिंदी में कहा जाता है आड़ू। सी एच आर एम, चार्म, चार्म मीन्स होता है आकर्षण करना, किसी को मोह लेना। सी एच ई सी के, हाँ यहाँ पे सी एच ई सी के, चेक, यहाँ पे चिक नहीं है, चेक है। चेक मीन्स होता है जांच करना। एम यू एन सी एच, मंच मीन्स होता है आवाज़ करके चबाना। बहुत मज़ा आता है, इंजॉय कर रहे हैं तो चबा रहे हैं, आवाज़ भी आ रहा है तो उसे कहते हैं आवाज़ करके चबाना। यहाँ पे चांस मीन्स अवसर, चेंज मीन्स बदलना। देखिए यहाँ पे चिक की स्पेलिंग क्या है, सी एच डबल ई के, चिक। चिक मीन्स होता है गाल, मैंने यहाँ पे बताया था ना, चिक मीन्स गाल, चीन मीन्स ठुड्डी, और यहाँ पे देखिए चेक है, सी एच ई सी के। तो इंग्लिश में बहुत ज़्यादा हमें ध्यान देना पड़ता है स्पेलिंग्स में। देखिए यहाँ पे सी, चिक मीन्स गाल है। अब अगर आपको ये नहीं मालूम आता तो आप इसे गाल समझ लेते, सी एच ई सी के भी चिक बोलते हैं आप, ठीक है, ये चेक है। नेक, चेरी, चेरी एक तरह का फल होता है जो केक के ऊपर रेड कलर का होता है, चाशनी लगा के रखा रहता है, वो चेरी होता है। चेंज, चेंज मीन्स बदलाव। चांस मीन्स होता है आप एक अवसर दीजिए, चांस दीजिए। चेस, चेज मीन्स पीछा करना या भगाना, यहाँ पे चेस नहीं है, चेज है, सी एच ए सी। चेस की स्पेलिंग ये है, सी एच ई डबल एस, चेस। देखिए कितना अंतर है। सी एच ए एल के, चौक, चौक मीन्स होता है स्कूल में चौक से बोर्ड में लिखा जाता है, वो चौक होता है खोड़ी मिट्टी का या चूना पत्थर का बना हुआ होता है वो। सी एच डबल ई के, चिक मीन्स गाल। आर ई ए सी एच, रिच मीन्स, रिच मीन्स होता है एक, रिच मीन्स होता है धनी, यहाँ पे आर ई ए सी एच, रिच मीन्स पहुँचना। आई रीच माई होम, मैं अब मेरे घर पहुँचता हूँ। चौक, चौक मीन्स चूना पत्थर। डिच, डिच मीन्स होता है खाई। बेंच मीन्स होता है स्कूल में डेस्क बेंच होता है ना, तो जिस पे बैठते हैं वो मेज होता है।